अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज मैं आपको खांसी गले की ख़राबी के बारे में बताऊंगी कि गले में जो ख़राबी हो जाती है खांसी करने की वजह से। गले में ऐसे लगता है जैसे कोई ज़ख़म हो गया है, या आपके गले के अंदर खराश कर करके आपके गले के अंदर खांसी करके जो खराश आ जाती हैं, तो उससे भी आपके गले में जो प्रॉब्लम आती है, आप खाना पीना नहीं खा सकते और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे ये बीमारी है। अगर आपके गले में ऐसा कोई हो गया है, इन्फेक्शन हो गया है गले में, तो खांसी करने की वजह से, तो आपने क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है वो मैं आज आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपने क्या लेना है, शहद लेना है नाज़रीन, ये देखें शहद है। और उसके बाद आपने सौंठ लेनी है, और उसके बाद आपने काकड़ सिंगी लेनी है, और ये कुश्ते शीरी है। तो ये आपको पंसारी की दुकान से आराम से मिल जाएगी। देखें ये इस तरह की चीज़ होती है, और ये चीज़ है कुश्ते शीरी है, और ये काकड़ सिंगी है। काकड़ सिंगी जो है ये मैंने टुकड़े कर लिए थे, तो ये इस तरह जुड़ी हुई होती है, इसके साथ ना इस तरह ये होती है, बंद होती है बिल्कुल। जब मैं आपको पहचान बता रही हूँ कि अगर आप लेना चाहें तो अगर आप जब लें तो आपको ये होना चाहिए कि ये इस तरह बंद होगी, ये इस तरह बंद होती है। और ये जब आप हाथ में पकड़ते तो इतनी नाजुक होती है, ये फ़ौरन टुकड़े हो जाते हैं इसके। तो ये आपने ज़रा, ये मैं आपको पहचान बताती हूँ कि आपको जब चीज़ लें तो आपने ये इस तरह लेनी है। ये काकड़ सिंगी इसको कहते हैं, और ये आपको पंसार की दुकान से आसानी से मिल जाएगी। तो नाजी ये आपके गले के लिए, और गले की ख़राबी जो हो गई है आपके खांसी करने की वजह से, ये उसका इलाज मैं आज आपको बता रही हूँ। बहुत अच्छा इलाज है, बहुत उम्दा इलाज है। तो आपने कुश्ते शीरी लेनी है, काकड़ सिंगी लेनी है, सौंठ लेनी है, और आपने शहद लेना है। तो नाजी इनको आपने क्या करना है, आपने इनको हम वज़न ले लीजिएगा। और इसके बाद आपने तुख्म सुरस भी लेना है, वो मेरे पास मौजूद नहीं, तो मैं आपको तुख्म सुरस भी दिखाती। वो आपने तुख्म सुरस जो है वो भी आपने जो है वो पंसारी की दुकान से मिल जाएगा आपको। तुख्म सुरस ले लीजिए, और उनको अपने हम वज़न लेकर आपने पाउडर बनाना है। पाउडर बनाने के बाद आपने शहद के अंदर मिला लेना है। शहद भी आपने, अगर आपने 100 ग्राम ये चीज़ें ली हैं तो आपने 200 ग्राम शहद लेना है। तो इसके अंदर आपने मिक्स कर लेना है, मिक्स करके रख लिया, मजून सा बन जाएगा, मजून बन जाएगा। उसके बाद आपने मरीज़ को जो है 1 चम्मच आपने जो है इसमें मिलाकर आपने जो जब चीज़ें मिला लें तो आपने आधा चम्मच जो मरीज़ को चटाना है सुबह और शाम को नाश्ता करने के बाद। तो ये सारी चीज़ें जब मिक्स हो जाएंगी 200 ग्राम शहद के अंदर, तो फिर आप जो है आधा चम्मच दे सकते हैं मरीज़ को। अगर आप 100 ग्राम नहीं लेना चाहते, तो अगर आप 50 ग्राम भी लेकर आएँ तो 100 ग्राम आप शहद लेकर उसमें मिक्स करके रख लीजिएगा। ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं, जो नेचुरल चीज़ें जो हैं, या जब मैं मजून बना कर रखेंगे तो इसमें का बहुत फ़ायदा होगा। तो ये जो है ख़राब नहीं होती, ना इसके अंदर कोई ऐसी जो नुकसान वाली चीज़ें हैं जो ख़राब होंगी। और या आप कांच की बर्नी में बनाकर रखेंगे, जिस तरह ये मैंने शहद रखा हुआ है, तो ये शहद ऐसी चीज़ें हैं जो प्लास्टिक की चीज़ों में नहीं रखना चाहिए, ये कांच की शीशियों में रखना चाहिए, ताकि इसकी जो अफादियत है बरकरार रहे। तो नाज़रीन ये चीज़ें जो है बहुत फ़ायदेमंद चीज़ें हैं जो मैंने बताई हैं आपको गले के लिए। आप कई लोग ऐसा होता है कि इतना इन्फेक्शन हो जाता है कि गले का ऑपरेशन कराने लग जाते हैं, या गले की हर चीज़ इस्तेमाल करते हैं मगर उनको कोई फ़ायदा नहीं होता। तो नाज़रीन अगर आप ये नेचुरल चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, घर की चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, आपके गले को सुकून भी मिलेगा, और आपका जो इन्फेक्शन हो गया है, गले में खराशियाँ आ गई हैं, वो भी ख़त्म हो जाएंगी। तो ये एक मजमून की शक्ल में बन जाएगा। आप अगर 50 ग्राम लेकर आएंगे तो शहद के अंदर जब मिला के रख लेंगे तो ये बहुत उम्दा चीज़ बन जाएगी, बहुत अच्छी मजमून बन जाएगा। तो ये आपके गले के लिए बहुत बेहतरीन है। तो आपने 1 चम्मच जो है, जो छोटे बच्चे हैं उनको आपने आधा चम्मच, जो बड़े अफराद हैं उनको आप 1 चम्मच खिला सकते हैं। तो ये इसके ऊपर पानी नहीं पिलाना, इसी तरह ही आपने चटाना है, ताकि आपके गले में ये दवा लगी रहे। और जब लगी रहेगी तो आपको ज़्यादा फ़ायदा देगा, और ज़ख़म आपके बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। शहद एक 1000 बीमारियों की जो है दवा है। ये बहुत जो बीमारियाँ आ जाती हैं इंसान के अंदर जिस्म में, तो ये शहद हमारी जो है बीमारियों को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करता है, बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा देता है। और जब हम इसके अंदर, शहद के अंदर ये दवाएँ इस्तेमाल करते हैं, मिलाते हैं, तो ये एक बहुत उम्दा दवा बन जाती है। तो नाज़रीन ये एक बेहतरीन दवा बनेगी, जब आप इस्तेमाल करेंगे आप खुद देखेंगे आपको कितना फ़ायदा हुआ है और कितना आपको सुकून मिला है। आपकी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी, आपकी गले की खराश भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो नाज़रीन अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही कल फिर आपकी खिदमत में हाज़िर रहूँगी नई वीडियो के साथ। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।